खाने में अच्छी बात है। क्या नाम है आपका? हजरत अली। हजरत अली। क्या दिक्कत है हजरत जी आपको? एक कमर में दर्द रहता था, गर्दन में। अच्छा, कितने समय से? बहुत दिन से हम परेशान, कमर को दर्द के लेके लमसम में हम 2012-13 से हम परेशान थे। 12-13 मतलब धीरे धीरे 10 साल से? जी जी। अच्छा, तो कितनी बार थेरेपी करा चुके हैं अभी वैद्य जी से आप? कम से कम 15-16 बार करा चुके हैं। 15-16 बार। तो कितना परसेंट आपको आराम हो चुका है? 70%। मतलब 70% आराम हो चुका है आपको। तो इसमें कुछ दवा भी चल रहा था कि सिर्फ थेरेपी के थ्रू ही? नहीं, दवा भी चल रहा था। दवा भी चल रहा था। कितने दिन दवा खाए हैं? दवा हम खा चुके हैं 3 महीने। अच्छा, 3 महीने दवा खाए हैं आप। 3 महीने में काफ़ी आपको आपके हिसाब से 70% आराम हो चुका है। 2 महीना और खाएंगे तो जहाँ तक ठीक हो जाएगा। अच्छा, मतलब 2 महीने खाएंगे तो वैद्य जी का कहना है कि ठीक हो जाएगा। वैद्य जी क्या समस्या है इनकी? हाँ वैद्य जी, क्या समस्या है इनकी? स्लिप डिस्क सर्वाइकल है। स्लिप डिस्क सर्वाइकल। कितने समय से है इनका? मतलब बहुत लंबा समय है, बहुत लंबे समय से। अभी भी टूटता, अभी ये ठीक नहीं है। अच्छा, अभी इनकी थेरेपी चलेगी। इनकी थेरेपी हम लगातार 1 हफ्ता चल जाते थे, ठीक हो जाता। अच्छा, 15 दिन, कितने दिन के बाद आ रहे हैं अभी आप? अभी तो 5 दिन के बाद आए। 5 दिन। 5 दिन के बाद आए थे। उसके पहले कितने दिन बाद आए थे? उसके पहले 1 महीना। 1 महीना बाद आए। अच्छा, हम ये जानना चाहेंगे, आप लगभग बता रहे हैं कि 2013 मतलब पिछले 10 साल से आपको ये दिक्कत है। तो इस 10 साल में आप कहीं और इलाज नहीं कराएं? ऐसा कोई हमारे उत्तर प्रदेश का ऐसा कोई हॉस्पिटल नहीं बचा है जहाँ न गए। अच्छा, हर जगह आप इलाज करा चुके हैं। कहाँ अंग्रेजी दवा कैसे आप? हाँ, अंग्रेजी से उपजियाते थे आयुर्वेद मथारी होम्योपैथी करवाते थे। अच्छा, होम्योपैथी खाकर उपजिया जाते थे तो फिर अंग्रेजी। कहाँ कहाँ इलाज करा चुके हैं आप? बनारस, मुगलसराय, चंदौली, चकिया, बिहार। अच्छा, हाँ, कुछ बनारस में कहाँ पे? बनारस में बेचू का दवाई ढेर खाए हैं। अच्छा, BHU में आप पूरा ट्रीटमेंट करा चुके हैं। अच्छा, मुगल सराय और चंदौली वगैरह में कहाँ इलाज कराए हैं? मुगलसराय चंदौली में जैसे राजीव डॉक्टर हो गए, शिव कुमार डॉक्टर, सोम डॉक्टर, अच्छा, और 1-2 डॉक्टर हैं, इन लोग से भी करवाए। मतलब ये सब कहीं जगह आपको फायदा नहीं मिला? ना 1,000 का दवाई देते थे, खाते थे, कोई दर्द आराम होने का नाम नहीं ले रहा था। जो दिन में ना ऐसा सोच, जब ये सीना का दर्द हमारे नहीं जाता नहीं चला। तो वैसा में सर तो ये खबर तो हमें हवा। तो वो दिन छुट्टी जब करा लेली ना, तब से अगर देखा दवाई दिया तो आज तक एहसास होता कि हमारा लगता है। और जहाँ फूटेगा ना तहाँ खत्म हो गई। जनाला के अंग्रेजिया दवाइया लोहते हैं। हाथ नीचे, हाथ नीचे। और ऐसे, हाँ ऐसे। और दूसरा दूर कर जहाँ बताओ तहाँ ये हरे को हम एक इलाज में बैठे ना, हेरिटेज में भी करा चुका है। हाँ, इनके दीपिका जोशी का दवाई खाए गेली ना, ऐसा दवाई देनी हमके ना
कि चरम रोग का बीमारी हमारे फैल गई। बेइज्जती ना करें डॉक्टर साहब। तो दवाई मतलब इन्फेक्शन कर गई उनके, तो वो मतलब कि चरम रोग का बीमारी इतना खतरनाक हमारे शरीर में फैल गई कि कुछ दिन में हम कहीं बैठे ला कोई की मतलब लगे ना रह करे। लेकिन ई दवाई ई रोग हमारे मतलब यही आयुर्वेद से गया, एकदम साधारण मेडिकल को गई जैसे हमारे बगल में दुकान है लोग मालिश का खाना उन्हीं के दिखाई बस गई चरखी चरखाने खून नहीं अंधे मिलो ऐसा दवाई चल तारी माने हमके राहत रहा खाली अभिषेक पांडे के दवाई से थी। अभिषेक पाठक अभिषेक पाठक कहाँ बैठते हैं? वही बेचू में। बीएचयू में, मतलब बीएचयू में आप हर जगह करा चुके हैं ये ट्रीटमेंट? विवेक शर्मा का दवाई 2 साल खेली। विवेक शर्मा का दवा 2 साल की है, 2 साल लगातार कोई फायदा नहीं हुआ है? कोई फायदा नहीं, थोड़ा बहुत फायदा था। अभिषेक पाठक के दवाई से खाते थे तो दर्द आराम रहता था, हाँ, लेकिन नॉर्मली आराम मतलब पूरा आराम नहीं, नॉर्मली आराम जिसमें हम तो चैन में ले पाते थे, काम कर पाते थे। अच्छा बस। हाँ बस इतना ही, जैसे ही छोड़ देते नहीं तो फिर दर्द या जैसे तो। और वैद्य जी के ट्रीटमेंट से लगभग आपको 70% आराम है? हाँ भैया, हमके जहाँ तक उम्मीद है ना, हाँ, अब आगे तो भगवान जाने, लेकिन जहाँ तक उम्मीद है कि अगर वो महाराज वो हम दवाई कहाँ चाहिए, हाँ। 1 महीना का दवाई 2 महीना में खाई जाए। अच्छा, दवा भी वैद्य जी का सही से नहीं खा रहे हैं आप, नहीं नहीं फिर भी आपको 70% तक फायदा है? ये तो दवाई जो नेता करके दिले ना 1 महीना का ना, हाँ, पहले का दवाई नहीं तनको का नहीं, अच्छा, वो पानी में चलो पैसा ये गलती से अरे गलती देखा हमारे गलती का तो दवा सही से लीजिए जैसे कह रहे हैं वैद्य जी, तो पूरा फायदा होगा। जिस हिसाब से आप 70% कर रहे हैं, पूरा 100% फायदा करें ना। पहला दवाई भैया भाई जी देना ना पूरा खा कर ले चला तनको काट दे, फिर हम घबराए लग गया, पीजीआई में जाए तो व्यवस्था बना होता लखनऊ। हाँ, फिर से व्यवस्था बरेली जाए को देखे, हाँ, तो उधर से फिर लगली सोचे कि का थे कोई कह रहा कि आयुर्वेद दवाई जल्दी काम नहीं कर, 1 महीना का फिर लेके खा, 4500 का दवाई देना है 1 महीना का। तो वो 4500 वाला जब देना तब हमके जैसे नहीं खाली 1 हफ्ता खैली, मतलब पहला दूसरा तीसरा खुराक से हमके आराम मिले शुरू हो गया। अच्छा, 1 हफ्ता खाता हमारा दर्द एकदम ना, तो 1 महीना खैली, फिर उसके बाद में 1 महीना और खैली। अब जौने ट्रीटमेंट से इनका मतलब दवाई है वो हिसाब से हमारा 20 महीना नागा 25 महीना नागा हो, मतलब हम की दूसरा महीना की दवाई पूरा कर। अच्छा, मतलब गलती आपकी भी है कि आप दवा पूरी तरह से नहीं ले रहे थे। पैसा की कमी की वजह से। हाँ, अच्छा, हाँ ठीक है भाई, वो भी जरूरी है। पैसा की कमी की वजह से, अपने से नहीं करते, पैसा की कमी की वजह से। एकदम लंगड़ हो गल वो तो है उनका थेरेपी हमकला 1 महीना कर उनका करिया एकदम निकल गल है कोरी के। ऐसे हाँ एकदम वैसे हो गल। होता नहीं है हाँ उन्होंने से